हेलो स्टूडेंट, लास्ट सीरीज में हमने स्टार्ट किया था न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो आज उसी न्यूमेरिकल्स को कंटिन्यू करेंगे। तो आज का न्यूमेरिकल है नंबर 7। लाइट ऑफ वेवलेंथ 5000 एंगस्ट्रॉन फॉल ऑन अ मेटल सरफेस ऑफ वर्क फंक्शन 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फाइंड द एनर्जी ऑफ फोटोन इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। नंबर 2 काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन एंड नंबर 3 स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो देखो यहाँ एनर्जी वेवलेंथ ऑफ फोटोन 5000 एंगस्ट्रॉन यूनिट, that is 5000 into 10⁻⁻7 मीटर। नेक्स्ट दिया है वर्क फंक्शन 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, वर्क फंक्शन 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और पूछा है फाइंड द एनर्जी ऑफ फोटोन इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सिंस एनर्जी ऑफ फोटोन इक्वल टू h न्यू इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ hc/λ जूल, और मुझे अगर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए एनर्जी ऑफ फोटोन तो इसको करेंगे hc/λ डिवाइडेड बाय e इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो ये हो गया एनर्जी ऑफ फोटोन इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और जैसे मैंने कहा था hc/e की वैल्यू कितना आती है 12.43 into 10⁻⁻7 अपॉन लैम्बडा। लैम्बडा की वैल्यू है 5 into 10⁻⁻7। ये -7 कैंसल, तो 12.43 अपॉन 5। तो नियरली 2.48 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो एनर्जी ऑफ फोटोन नियरली 2.48 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। नेक्स्ट दिया है फाइंड काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन इमिटेड। सो वी नो दैट काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन। काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन। तो यहाँ पे एनर्जी है 2.48 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और माइनस वर्क फंक्शन 1.90 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये डिफरेंस आएगा 0.58 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन इमिटेड 0.58 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर जूल में पूछा होता देन 0.58 into 1.6 into 10⁻⁻19। थर्ड पूछा है स्टॉपिंग पोटेंशियल। अब देखो यहाँ वर्क डन टू स्टॉप द इलेक्ट्रॉन हैविंग मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। सो EV0 इक्वल टू Kmax। सो यहाँ पे E into V0 मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी 0.58 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी 0.58 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ पे स्मॉल e कैंसिल किया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल आ गया 0.58 वोल्ट। तो आपको ध्यान में रखना है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू वर्क डन टू स्टॉप द इलेक्ट्रॉन। सो E into V0 इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, और काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जो है वही क्या रहेगा स्टॉपिंग पोटेंशियल इन वोल्ट। ओके, नेक्स्ट है द वर्क फंक्शन ऑफ सीसीएम इज 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लाइट ऑफ वेवलेंथ 5000 एंगस्ट्रॉन, incident on it, calculate threshold frequency, threshold wavelength। ठीक है। नंबर 2 मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ इमिटेड इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट मैक्सिमम वेलोसिटी ऑफ इमिटेड इलेक्ट्रॉन। एंड नंबर 4 इफ द इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट इज डबल देन व्हाट विल बी द मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। तो सबसे पहले सॉल्व करेंगे वर्क फंक्शन इक्वल टू 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। Since work function equal to h nu naught, so threshold frequency equal to work function upon h। ठीक है, तो वर्क फंक्शन दिया है यहाँ पे 1.8, इसको जूल में करेंगे 1.6 into 10⁻⁻19, और h की वैल्यू है 6.6 into 10⁻34। ठीक है, तो ये पॉइंट कैंसल, तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी
4.8 अपॉन 11 × 10⁻⁴, ये -34 ऊपर जाने के बाद +34, -19 + 34 + 15, सो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी 0.4, नियरली 0.43 × 10⁻15 और 4.3 × 10⁻14 हर्ट्ज। ठीक है, ये हो गया आपका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। अब यहाँ देखो C = μ0 λ0, सो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ = C/μ0। तो स्पीड ऑफ लाइट कितना है 3 × 10⁸ अपॉन फ्रीक्वेंसी 4.3 × 10⁻14, सो 3/4.3 × 10⁻⁻6, तो ये आगे वेवलेंथ, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। ओके, नेक्स्ट है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। अब देखो यहाँ काइनेटिक एनर्जी = एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन। काइनेटिक एनर्जी = एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन। तो सबसे पहले निकालेंगे एनर्जी ऑफ फोटोन इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखो यहाँ एनर्जी E 12.43 × 10⁻⁻7 अपॉन लैम्बडा, 5 × 10⁻⁻7 मैंने डायरेक्ट किया। एनर्जी का फॉर्मूला है hc/λ जूल या hc/λ इंटू E इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और मैंने कहा था hc/E की वैल्यू शॉर्टकट ध्यान में रखना 12.43 × 10⁻⁻7 अपॉन लैम्बडा, 5000 एंगस्ट्रॉम, दैट इज 5 × 10⁻⁻7। सो एनर्जी आएगी 2.48 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। नाउ मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी = एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन, 2.48 माइनस 1.8। ठीक है, तो ये आ जाएगा नियरली 0.68 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये हो गया मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। अब इसको अगर जूल में चाहिए तो 0.68 इंटू 1.6 × 10⁻⁻19, तो इसको सॉल्व करने के बाद आता है 1.08 × 10⁻⁻19 जूल। ठीक है, 1.08 × 10⁻⁻19 जूल। ठीक है, अब मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी = 1/2 mv_max²। सो Vmax² twice काइनेटिक एनर्जी, Vmax² twice काइनेटिक एनर्जी अपॉन m, सो 2 टाइम्स काइनेटिक एनर्जी है 1.08 × 10⁻⁻19 एंड मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन 9.1 × 10⁻⁻31, नियरली 9 लिया मैंने। तो Vmax², अब देखो यहाँ -31 ऊपर जाने के बाद +31, तो यहाँ पे +12 कितना हो गया है +12, और Vmax = यहाँ पे 24 × 10⁻⁻2, तो ये हो जाएगा, और ये +12, तो 24 × 10⁻+10। ठीक है, √25 कितना आता है 5, तो √24 आएगा नियरली 4.9, और 10⁻10 का स्क्वायर रूट 10⁻5, तो मैक्सिमम स्पीड आ जाएगी इसकी नियरली 4.9 × 10⁻5 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो सबसे पहले निकाला मैंने थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। नाउ C = μ0 λ0, तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। ठीक है, इसको सॉल्व करने के बाद आएगा थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट 0.68, देन जूल में चाहिए तो उसको मल्टीप्लाई करेंगे 1.6 से, देन मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी = 1/2 mv_max², तो Vmax = नियरली 4.9 × 10⁻5 मीटर पर सेकेंड। और लास्ट में पूछा है कि इफ द इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट इज डबल देन व्हाट विल बी द मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। तो जैसे थ्योरी पार्ट में मैंने कहा था कि अगर इंटेंसिटी बढ़ती है तो नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे,
तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा। काइनेटिक एनर्जी डिपेंड्स ओनली ऑन फ्रीक्वेंसी। If intensity is double, there is no effect on kinetic energy. So if intensity of incident light is double, then kinetic energy of emitted electron is constant because it is independent of intensity. It depends only on frequency. Okay. Next है numerical number 9. For photoelectric effect in sodium, figure shows the plot of cutoff voltage versus frequency of incident radiation. Calculate number 1 threshold frequency and work function of the sodium. अब देखो यहाँ फ्रीक्वेंसी दी है इन हर्ट्ज, ठीक है, इंटू 10⁻14। अब यहाँ पे 1 2 3 4 5 इंटू 10⁻14 हर्ट्ज, ये क्या है फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे मिनिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन फॉर विच द फोटोइलेक्ट्रिक इमिशन टेक्स प्लेस, उसको क्या बोलेंगे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। सो फ्रॉम फिगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट इज इक्वल टू 4.5 इंटू 10⁻14 हर्ट्ज, ठीक है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कितना है 4.5 इंटू 10⁻14 हर्ट्ज। एंड नंबर 2 पूछा है वर्क फंक्शन ऑफ सोडियम। अब देखो यहाँ वर्क फंक्शन इक्वल टू एच न्यू नॉट, तो एच की वैल्यू है 6.63 इंटू 10⁻34 इंटू 4.5 इंटू 10⁻14, तो 6.63 इंटू 4.5 इंटू 10⁻20, ठीक है। और इसको सॉल्व करने के बाद ये आता है नियरली 2.97 इंटू 10⁻19 जूल, ठीक है। 2.97 इंटू 10⁻19 जूल। और अगर इसको इलेक्ट्रॉन होल्ड में पूछा है तो डिवाइड करेंगे 1.6 इंटू 10⁻19, तो वर्क फंक्शन आ जाएगा 2.97 अपॉन 1.6 इलेक्ट्रॉन होल्ड। ओके, नेक्स्ट है न्यूमेरिकल नंबर 10। यूजिंग द ग्राफ शोन इन फिगर फॉर स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेस द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट, ठीक है। स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेस द इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ फोटोन, कैलकुलेट द प्लैंक्स कांस्टेंट। अब देखो यहाँ according to Einstein photoelectric equation, A into V naught equal to h nu minus work function. Differentiate both side. E into delta V naught equal to h into delta nu minus work function. तो डेरिवेटिव ऑफ कांस्टेंट, वर्क फंक्शन कांस्टेंट है, क्या रहेगा 0। सो प्लैंक्स कांस्टेंट h इक्वल टू डेल्टा वी नॉट अपॉन डेल्टा न्यू इंटू ई, h इक्वल टू डेल्टा वी नॉट अपॉन डेल्टा न्यू इंटू ई। अब देखो यहाँ स्लोप ऑफ स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेस फ्रीक्वेंसी, चेंज इन वोल्टेज अपॉन चेंज इन फ्रीक्वेंसी, तो चेंज इन वोल्टेज कितना है 1.23 माइनस 0, और चेंज इन फ्रीक्वेंसी। अब यहाँ देखो 2 4 6, तो ये कितना है 5 और ये कितना है 8, तो चेंज रहेगा 8 माइनस 5 इंटू 10⁻14, और E की वैल्यू कितना है 1.6 इंटू 10⁻19, तो ये आ जाएगा प्लैंक्स कांस्टेंट h इक्वल टू 1.23 अपॉन 8 माइनस 5 3 इंटू 10⁻14 इंटू 1.6 इंटू 10⁻19, तो इसको डिवाइड करो 0.41 इंटू 1.6 इंटू 10⁻14 प्लस 14 ऊपर जाने के बाद -14, तो -20 -33, ठीक है। और सॉल्व करो इसको
नियरली 6.6 × 10⁻⁻34 जूल सेकेंड, ठीक है, क्योंकि प्लैंक्स कांस्टेंट h। नेक्स्ट है, ए शीट ऑफ सिल्वर इज इल्यूमिनेटेड बाय मोनोक्रोमेटिक अल्ट्रावायलेट लाइट ऑफ वेवलेंथ 1810 एंगस्ट्रॉन। तो यहाँ पे वेवलेंथ ऑफ इंसिडेंट लाइट दिया है 1810 एंगस्ट्रॉन यूनिट, that is 1.81 × 10⁻⁻7 मीटर, ठीक है, 1.1810 × 10⁻⁻10 या 1.81 × 10⁻⁻7 मीटर। What is the maximum energy emitted, energy of the emitted electron and threshold wavelength दिया है लैम्ब्डा नॉट 2640 एंगस्ट्रॉन, which is equal to 2.64 × 10⁻⁻7 मीटर, 2.64 × 10⁻⁻7 मीटर। अब पूछा है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। अब देखो यार, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एनर्जी ऑफ फोटोन माइनस वर्क फंक्शन इज इक्वल टू hc इंटू 1/λ माइनस 1/λ नॉट, और ये आएगा जूल में, ठीक है। अब देखो यार, वी नो डैट अगर जूल का कन्वर्शन इलेक्ट्रॉन होल्ड में करना है तो डिवाइडेड करेंगे E से। सो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी hc/E इंटू 1/λ, लैम्ब्डा की वैल्यू कितना है 1.81 × 10⁻⁻7 माइनस लैम्ब्डा नॉट 2.64 × 10⁻⁻7, और ये आ जाएगा भी इलेक्ट्रॉन होल्ड में। तो मैंने पहले कहा था अगर जूल का कन्वर्शन इलेक्ट्रॉन होल्ड में चाहिए तो डिवाइडेड बाय E। अब देखो यहाँ hc/E की वैल्यू कांस्टेंट है, अभी तक आपकी सबकी लर्न हो गई होगी। hc/E की वैल्यू कितना आती है 12.43 × 10⁻⁻7, और यहाँ पे 10⁻⁻7 मैंने कॉमन निकाल लिया, ठीक है, तो ये आ गया 1.81 माइनस 1/2.64, ये आंसर आएगा इलेक्ट्रॉन होल्ड में, ठीक है। अब यहाँ पे -7 कैंसल, सो काइनेटिक एनर्जी 12.43 2.64 माइनस 1.81 2.64 माइनस 1.81 अपॉन 1.81 इंटू 2.64, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के बाद मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आएगी 2.16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखो यार, आपको क्या ध्यान में रखना है कि अगर आपने इंडिविजुअल H, C, E की वैल्यू डाल दिया तो कैलकुलेशंस बहुत लेंदी होगा, तो आपको ऑलवेज ध्यान में रखना है कि जितना पॉसिबल हो शॉर्टकट यूज़ करेंगे। hc/E की वैल्यू 12.43 × 10⁻⁻7, और यहाँ का 10⁻⁻7 मैंने कॉमन निकाल लिया, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इसको बाद में लॉग टेबल से सॉल्व कर सकेंगे। सो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आती है नियरली 2.16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है अभी नंबर 12। बाय हाउ मच वुड द स्टॉपिंग पोटेंशियल फॉर ए गिवन फोटोसेंसिटिव सरफेस गोज अप इफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन वेयर टू बी इंक्रीज फ्रॉम। तो देखो यार, फ्रीक्वेंसी दिया है 4 × 10⁻15 हर्ट्ज, इंक्रीज टू 8 × 10⁻15 हर्ट्ज, ठीक है। गिवन दैट h इक्वल टू 6.4 × 10⁻⁻34। अब देखो यार, अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी, सॉरी, फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ती है तो एनर्जी ऑफ फोटोन बढ़ेगी, और अगर एनर्जी ऑफ फोटोन बढ़ती है तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन, काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन भी इंक्रीज होगा, और जितनी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है उतना स्टॉपिंग पोटेंशियल भी ज़्यादा रहेगा। तो वी नो डैट E × V0
इक्वल टू एच न्यू माइनस वर्क फंक्शन, क्या है फॉर्मूला, E इंटू वी नॉट इज इक्वल टू एच न्यू माइनस वर्क फंक्शन। तो यहाँ पे अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो एनर्जी ऑफ फोटोन बढ़ेगा, एनर्जी बढ़ गई, वर्क फंक्शन कांस्टेंट है तो ये डिफरेंस भी बढ़ेगा, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ेगा ना। तो क्वेश्चन यही पूछा है कि अगर फ्रीक्वेंसी मैंने डबल कर दिया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल कितने से बढ़ेगी। तो देखो यहाँ E इंटू वी वन इक्वल टू एच न्यू वन माइनस वर्क फंक्शन। तो जब फ्रीक्वेंसी है न्यू वन, स्टॉपिंग पोटेंशियल है V1, अगर फ्रीक्वेंसी मैंने डबल कर दिया एच न्यू टू माइनस वर्क फंक्शन, फ्रीक्वेंसी अगर डबल कर दिया तो एनर्जी ऑफ फोटोन भी बढ़ेगा, काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ेगी और स्टॉपिंग पोटेंशियल भी इंक्रीज हो जाएगा। तो E इंटू वी टू इक्वल टू एच न्यू टू माइनस वर्क फंक्शन। ठीक है, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 1 फ्रॉम 2, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 1 फ्रॉम 2, A इंटू वी टू माइनस A इंटू वी वन, A इंटू वी टू माइनस A इंटू वी वन इज इक्वल टू एच न्यू टू माइनस वर्क फंक्शन, एच न्यू टू माइनस वर्क फंक्शन माइनस एच न्यू वन माइनस वर्क फंक्शन। सो E कॉमन निकाल लिया, V2 माइनस V1 इक्वल टू एच न्यू टू माइनस वर्क फंक्शन माइनस एच न्यू वन माइनस माइनस प्लस वर्क फंक्शन, यहाँ पे प्लस माइनस वर्क फंक्शन कैंसल। सो E V2 माइनस V1 इक्वल टू एच न्यू टू माइनस न्यू वन। So increase in stopping potential V2 minus V1 equal to H upon E into nu 2 minus nu 1। यहाँ पे H की वैल्यू है 6.4 into 10 to the power minus 34, E 1.6 into 10 to the power minus 19, frequency 8 into 10 to the power 15 minus 4 into 10 to the power 15। ठीक है, तो ये आ जाएगा 4 इंटू 10 टू द पावर माइनस 34, ये माइनस 19 ऊपर जाने के बाद प्लस 19, 8 माइनस 4 4 इंटू 10 टू द पावर प्लस 15। ठीक है, तो यहाँ पे 19 प्लस 15 10 टू द पावर प्लस 34। ठीक है, तो ये प्लस 34 माइनस 34 कैंसल, 4 इंटू 4 16। तो अगर फ्रीक्वेंसी मैंने 4 इंटू 10 टू द पावर 15 हर्ट्ज से 8 इंटू 10 टू द पावर 15 हर्ट्ज किया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी उसका इंक्रीज होगा, तो V2 माइनस V1 कितना आ जाएगा, 16 वोल्ट। ठीक है, तो ये न्यूमेरिकल सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना।